तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ। और हाँ गाइस, आज वीडियो इस टॉपिक पर है साउंड इफेक्ट। हमें साउंड इफेक्ट वीडियो बनाने के लिए साउंड इफेक्ट वेरी इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्योंकि अब वीडियो तो अच्छे से रिकॉर्डिंग कर लेते हो, क्वालिटी भी अच्छे देते हो, लेकिन जो वीडियो का साउंड इफेक्ट है ना, वो अच्छे से नहीं दे रहे हो। आपको साउंड इफेक्ट कहाँ से ढूंढोगे और डाउनलोड करके आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। इसीलिए आज इस वीडियो को हम ले आए हैं ताकि आपका थोड़ा कुछ हेल्प हो जाए। हमारा चैनल में नया है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो सबसे पहले तो हम आपको दिखाएंगे कहाँ जाके, ऐसे 2 3 4 5 बहुत सारा आपको यूट्यूब में वीडियो मिल जाएगा जो 50 से 100 साउंड इफेक्ट आपको दिखाते हैं। लेकिन हम आज बात करेंगे हज़ारों में लाखों में आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो और अपने हिसाब से। बस आपको टाइप करना है, आपको किस तरह साउंड इफेक्ट चाहिए सर्च कर लेना है और आपके सामने हाजिर हो जाएगा वो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक, और भी ज़्यादा आपको अच्छा लगा तो शेयर कीजिए। इस तरह वीडियो आपको और देखना है तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।